हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे चैनल के अंदर। मेरा नाम है साहिल खन्ना और आज हम आए इंग्लिश तड़का के अंदर। इंग्लिश तड़का है रजोड़ी गार्डन के अंदर। अगर आप कहो तो मैं आपको एड्रेस दिखा देता हूँ, ये देखिए। यहाँ पे हमको बहुत सारी स्नैक्स मिली, अलग अलग टेस्ट था। पिज्ज़ा था, ये चिकन सीख कबाब है, बहुत ही अलग टाइप का टेस्ट था मैं कहूँगा। फिश की वैरायटी भी बहुत सारी थी, अलग अलग टाइप की आपको फिश मिल रही थी। क्वालिटी अच्छी थी, टेस्ट भी अच्छा था। अफगानी चिकन और तंदूरी चिकन मैं कहूँगा जैसे नॉर्मली आपको दुकान पर मिलता है वैसे ही था। इससे बढ़िया फ्राइड चिकन मैंने अपनी ज़िंदगी में कभी भी कहीं नहीं खाया। एकदम हटके टेस्ट था। KFC से मैं कहूँगा बहुत ही ऊंचा था। क्रिस्पी कॉर्न्स भी बहुत अच्छे थे, क्रिस्पी थे, टेस्ट अच्छा था। इनकी शक्ल ही बता रही है कि भाई कैसा टेस्ट था। ये है भाई हमारी लेमन फिश। जैसे नॉर्मल टेस्ट होता है वैसे ही था, मैं कुछ हटके नहीं कहूँगा। फिश टकाटक, हाँ स्पाइसी थी, अच्छी थी, स्मूथ भी बहुत थी मैं कहूँगा। मज़ा आया खाने में। मैं आपको एक बात बताना तो भूल ही गया भाई, ड्रिंक्स अनलिमिटेड है, जितनी लेनी है उतनी लो और पहले बुक करके जरूर आना। अब ये कुछ वेज स्नैक्स है, अगर आपको वेज पसंद है तो आप खा सकते हो। मुझे पर्सनली वेज ज़्यादा पसंद नहीं है। ये मलाई टिक्का, हाँ ये अच्छा था। स्नैक्स तो इनके पास और भी थी पर बस पेट भर गया यार। मेन कोर्स पे चलते हैं। एक चीज़ जो मुझे यहाँ की अच्छी लगी वो थी 100% कस्टमाइजेशन। हमको चाहिए था आलू वाला मटन तो आलू वाला मटन मिल गया, पालक चिकन चाहिए था पालक चिकन मिल गया, जो चाहिए था वो मिल रहा था और अपने हिसाब से टेस्ट मिल रहा था। बहुत टाइप की अलग अलग ब्रेड्स थी, बटर चिकन था। इन शॉर्ट मैं कहूँ तो जो चाहिए वो मिलेगा, जैसा चाहिए वैसा मिलेगा। अगर मैं बारबेक्यू नेशन से कंपेयर करूँ तो भाई ये सिर्फ मीठों में मार खा गए। इनके पास थोड़ी सी वैरायटी कम है मीठों की। बाकी मैं कहूँगा वैल्यू फॉर मनी है, जितने पैसे दे रहे हो उससे ज़्यादा वैल्यू कर रही है। तो आप यहाँ पे पहली बार आए हो? हाँ पहली बार। कैसा एक्सपीरियंस था आपका? एक्सपीरियंस बढ़िया है, टेस्ट कैसा है इनका? टेस्ट बहुत बढ़िया इनका। मतलब एक्चुअली क्या, आप कस्टमाइज है, जैसे हर रेगुलर जैसा होता है वैसे आप कस्टमाइज है। अगर आपको सॉस अच्छी नहीं है तो सॉस स्पाइसी करा सकते हो। अगर आपको कोई स्नैक्स अच्छा नहीं लग रहा तो आप उसको स्पाइसी या और क्रिस्पी करा सकते हो। ऐसा वैल्यू फॉर मनी है? वैल्यू फॉर मनी, हाँ वैल्यू फॉर मनी है, बिल्कुल वर्थ है। जिस हिसाब से आप पे कर रहे हो उस हिसाब से टोटली वर्थ है। तो आप यहाँ पे पहली बार आए हो? नहीं, ये मेरा 3rd विजिट है। ओवरऑल मतलब आपका एक्सपीरियंस अच्छा रहा तभी आप तीसरी बार आए हो? हाँ, एक ओवरऑल एक्सपीरियंस बहुत अच्छा था। इनकी क्वालिटी इज़ रियली गुड एंड अगर हम प्राइस से कंपेयर करें तो द क्वालिटी दे गिव इज़ रियली रियली गुड एंड ओवरऑल एक्सपीरियंस हमेशा ही अच्छा रहा है। और टेस्ट कैसा है इनका? इनका टेस्ट बहुत अच्छा है। अगर आप ओवरऑल 10 में से रेट करना चाहोगे तो कितना करोगे? अगर मैं वेजिटेरियन फूड को इनके 10 में से रेट करना चाहूँगा तो आई विल गिव 8 एंड नॉन वेजिटेरियन को आई विल गिव 9। वैल्यू पे कितना दोगे? वैल्यू पे आई विल रेट देम 9 आउट ऑफ 10। ओवरऑल एक्सपीरियंस कैसा रहा आपका? ओवरऑल एक्सपीरियंस बहुत अच्छा है। वैल्यू फॉर मनी? वैल्यू फॉर मनी अच्छी है। फ्रॉम 10 रेटिंग आई गिव 9 टू इट। अगर मेरा रिव्यू सुनोगे तो हाँ भाई ये वैल्यू फॉर मनी है। 650 रुपये में आपको इतनी सारी स्नैक्स मिल रही है, इतना अच्छा टेस्ट मिल रहा है, इससे बढ़िया कुछ नहीं मिल सकता। अगर आपको कहीं पे पार्टी वार्टी करनी है, कोई भी फंक्शन प्लान करना है तो भाई मैं तो ये कहूँगा यहीं करो। और हाँ, पहले से बुकिंग करके जाना और उनको ये वीडियो दिखाना तो आपको अच्छा डिस्काउंट मिल जाएगा। तो ठीक है दोस्तों, बाय। अब मिलेंगे हम अगले हफ्ते।